Hello students, I am Prakash Vadhwana from Silver Green English Medium School, Vidyanagari. Welcome back to online classes. So today, here in this video, we are going to continue the third part of this chapter. And right now, we are going to study the second chapter of class 6. Amazing Animals, and this is the third part of this chapter. I hope you have watched the two parts of this chapter, and in that part we have discussed one story, Battle in the Jungle, part 1 and part 2. But now in this chapter we are going to study about the amazing animals which are lived on this earth. Okay, so now let's start. There are many amazing animals in the world, but many animals are in danger of extinction. So students, amazing means what? Amazing matlab extremely surprising. Is earth pe, is world pe bahut sare amazing animals hai, but usme se kya hai, many animals are in danger of extinction. Now extinction means what? Extinction matlab a situation in which something no longer exists. Aisi situation ki us situation mein animals kya hai, khatre mein hai, dheere dheere kya ho jayenge, khatam ho jayenge agar aisi situation rahi to. When animals are extinct, they no longer exist on earth. And extinct matlab kya hai? Extinct means not now existing. Matlab jo ye earth pe hai hi nahi. Okay, now let's discuss in detail about these two words, extinction and extinct. Okay, but before that, let's move on to the next line, because that line is also connected with this, with the meaning of these two words. Okay, animals that are in danger of becoming extinct are called endangered animals. Or jo animals danger hone wale hai, khatam hone wale hai, usko hum kya kahenge? Endangered animals. Okay. So students, extinction और endangered इन दोनों का मतलब सेम ही होता है. Extinction मतलब क्या और endangered मतलब क्या, एग्जाम्पल से समझते हैं. फॉर एग्जाम्पल टाइगर, लायन, वो सब किसके एग्जाम्पल हैं? Extinction और endangered. ये सारे एनिमल्स मतलब ये सब एनिमल्स अर्थ पे है, बट क्या है, थोड़े ही रह गए हैं, धीरे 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 क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे. दैट इज़ वाई वी कैन कॉल इट एंडेंजर्ड एनिमल्स एंड एक्सटिंक्शन एनिमल्स. बट एक्सटिंक्ट मतलब क्या? ओके, तो विच एनिमल्स आर कॉल्ड एक्सटिंक्ट? तो द एनिमल्स विच नो लॉन्गर एग्जिस्ट on the earth are called extinct animals. For example, dinosaurs. Dinosaurs जो है ना, वो किसका example है? Extinct. क्यों? क्योंकि वो ये धरती पे है ही नहीं, ख़त्म हो चुके हैं. देखने को मिलते हैं dinosaur? नहीं ना. हाँ, तो फिर तो dinosaur किसका example है? Extinct. तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि extinct मतलब क्या और extinction और endangered means what. Okay, endangered and extinction का meaning same ही होता है. और extinct मतलब जो ये अर्थ पे है ही नहीं, ख़त्म हो चुके हैं. Okay, some of these endangered animals live in India. थोड़े बहुत animals इंडिया में रहते हैं जो endangered है. उसमें से एक example यहाँ पे दिया हुआ है, photograph में आप देख सकते हो. One is called the Indian purple frog.
एंड इट इज़ वेरी रेयर। ओके, तो यहाँ पे एक एंडेंजर्ड एनिमल का एग्जांपल दिया हुआ है जिसका नाम क्या है स्टूडेंट, इंडियन पर्पल फ्रॉग, जो बहुत ही क्या है रेयर, रेयर मतलब कॉमन, जो कॉमन ना हो, नॉट कॉमन, वेरी अनयूजुअल, इट इज कॉल्ड रेयर। आप फोटोग्राफ में देख सकते हो ये कौन है, इंडियन पर्पल फ्रॉग। ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पैराग्राफ। द पर्पल फ्रॉग लिव्स इन इंडियाज वेस्टर्न घाट्स। नाउ विच इज़ द होम फॉर द इंडियन पर्पल फ्रॉग स्टूडेंट, वेस्टर्न घाट्स। द वेस्टर्न घाट्स इज द होम फॉर द इंडियन पर्पल फ्रॉग। नाउ वेस्टर्न घाट्स कहाँ पे है देख लेते फोटो में। हियर यू कैन सी दिस इज द मैप ऑफ आवर इंडिया, हमारे इंडिया का मैप है, वहाँ पे देखो आप, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये चीज़ कहाँ पे है, ये बाजू में जो दूसरा मैप है ना उसमें आप देख सकते हो कि ये वाली जगह कौन सी है, गुजरात के नीचे वाली। तो ये जो है ना ग्रीन कलर का, राइट लाइट ग्रीन डार्क ग्रीन, ये सब क्या है वेस्टर्न घाट्स। देखो नॉर्दर्न वेस्टर्न घाट्स, सेंट्रल वेस्टर्न घाट्स, नीलगिरीज, साउथर्न वेस्टर्न घाट्स। तो वेस्टर्न घाट्स किसका घर है, किसका घर है स्टूडेंट्स, इंडियन पर्पल फ्रॉग का। आप यहाँ पे भी देख सकते हो जो ग्रीन कलर का पार्ट है ना वो वेस्टर्न घाट्स, ये देखो यहाँ पे ग्रीन कलर में लिखा हुआ है वेस्टर्न घाट। तो ये सारा का सारा जो पार्ट है वो क्या है वेस्टर्न घाट्स है, जो किसका घर है इंडियन पर्पल फ्रॉग। ये भी आप देख सकते हो ये भी वेस्टर्न घाटी है। ओके, नेक्स्ट दिस अनयूजुअल प्लेस हैज़ माउंटेन्स फॉरेस्ट्स सवन्नाज पीट बॉग्स एंड फ्रेश वाटर वेटलैंड्स। ये जो वेस्टर्न घाट्स है ना स्टूडेंट्स, वहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेसेस हैं, जैसे कि माउंटेन्स, फिर फॉरेस्ट जंगल है, सवन्ना है, सवन्ना मतलब देख लेते हैं, सवन्ना ये जो है ना उसको सवन्ना कहते हैं। सवन्ना मीन्स व्हाट स्टूडेंट, सवन्ना मतलब अ लार्ज फ्लैट एरिया। आप देख सकते हो बहुत बड़ा सा फ्लैट एरिया है, किसका, ऑफ लैंड का, जिस किससे कवर्ड है वो, कवर्ड विथ ग्रास यूजुअली विथ फ्यू ट्रीज विच इज़ फाउंड इन हॉट कंट्रीज स्पेशली इन अफ्रीका। अफ्रीका की जितनी भी हॉट कंट्रीज है ना वहाँ पे ये सवन्ना पाए जाते हैं, ग्रास होता है और थोड़े बहुत ट्रीज होते हैं, जिसको हम क्या कहेंगे सवन्ना। आप देख सकते हो दो जिराफ दिख रहे हैं, बाकी फ्लैट लैंड है और ट्रीज है। ओके, और हॉट कंट्रीज में होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा है पीट बॉग्स। नाउ पीट मतलब व्हाट, पीट मतलब फोटो में देख लेते हैं, ये जो स्टूडेंट्स आप देख रहे हो ना जो मिट्टी देख रहे हो ना आप, हाँ ये ब्राउन कलर की, तो पीट मतलब अ डार्क ब्राउन सब्सटेंस लाइक सॉइल विच वॉज फॉर्म्ड बाय प्लांट्स डाइंग एंड बिकमिंग बरीड। ये जो सारी जो मिट्टी देख रहे हो ना आप ब्राउन कलर की, उसको हम क्या कहेंगे पीट कहेंगे। ये देखो जो निकाल रहे हैं ना ये सब है क्या स्टूडेंट, पीट है पीट। और पीट बॉग मतलब क्या, बॉग मतलब एन एरिया ऑफ लैंड फ्रॉम विच पीट इज टेकन।
तो जहाँ से पीठ को बाहर निकाला जाता है उस एरिया को हम क्या कहेंगे, पीठ। ये जो देख रहे हो ना आप, ये क्या है, पीठ है, मिट्टी है, वन टाइप ऑफ, जो किससे फॉर्म होती है, मरे हुए प्लांट्स, और जो दफन हो गए हैं ना प्लांट्स मर के, उसकी वजह से ये पीट फॉर्म होती है। और जहाँ से ये मिट्टी को बाहर निकाला जाता है, पीट को जहाँ से बाहर निकाला जाता है उसको हम क्या कहेंगे, पीट कहेंगे। ओके, फिर से देख लो, पीट मतलब क्या, ये जो है ना पीट बॉग है, क्योंकि यहाँ से किसको बाहर निकाला जा रहा है, पीट को। ओके, दैट इज़ व्हाई इट इज़ कॉल्ड पीट बॉग। ओके, नेक्स्ट, तो सवन्ना का फोटो देख लिया, पीट बॉक्स का देख लिया, और फ्रेश वाटर वेटलैंड्स, फ्रेश वाटर के भी वहाँ पे छोटे छोटे तालाब हैं, कहाँ पे, वेस्टर्न घाट्स में। और नेक्स्ट, बिकॉज द वेस्टर्न घाट्स हैव सो मच वेराइटी, इट इज़ होम टू अ लार्ज वेराइटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। वेस्टर्न घाट जो है वहाँ पे बहुत सारी वेराइटी आपको देखने को मिलती है, इसकी वजह से वहाँ पे आपको एनिमल्स और प्लांट्स की तो बहुत सारी वेराइटी देखने को मिलेगी। और उसमें से एक एनिमल्स के बारे में आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है द पर्पल फ्रॉग वॉज ओनली रिसेंटली डिस्कवर्ड, जो अभी अभी डिस्कवर्ड किया गया है। बराबर, चलो आगे देखते हैं। रिसेंटली मतलब थोड़ा टाइम पहले की बात है, अभी नहीं किया है, ये जब बुक छपी होगी ना तब की बात है। Although local people knew about the frog, scientists only discovered it and realized it was a new species in 2003. अब वेस्टर्न घाट में जो लोग रहते हैं ना, वो लोग तो जानते थे उनके बारे में, किसके बारे में, फ्रॉग के बारे में, बट जब साइंटिस्ट ने उसको डिस्कवर किया तब उनको पता चला कि ये 2003 की एक नई क्या है, स्पीसीज है। स्पीसीज मतलब यहाँ पे एनिमल्स हैविंग सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स। ओके, द फ्रॉग ब्यूरोज अंडरग्राउंड एंड ईट्स टर्माइट्स। अब ये फ्रॉग क्या करता है, ब्यूरोज मतलब टू डीग अ ग्राउंड, ग्राउंड को खोदता है, और खाने में क्या खाता है, वो टर्माइट्स। इट्स कॉल्ड द पर्पल फ्रॉग, द इंडियन पर्पल फ्रॉग और द पिगनोज फ्रॉग। तो पर्पल फ्रॉग का खाने का मेन फूड कौन सा है उसका, ये देख लेते हैं, हाँ टर्माइट्स। टर्माइट्स पता है ना आपको, टर्माइट्स मतलब अ स्मॉल वाइट ट्रॉपिकल इंसेक्ट विच ईट्स वुड। दीमक कहते हैं, दीमक हिंदी में, जो वुड को खा जाती है, दीमक लग जाता है, उधई, उसको हम क्या कहेंगे, टर्माइट। तो टर्माइट किसका फूड है, इंडियन पर्पल फ्रॉग का। ओके, नेक्स्ट, डिफरेंट नेम्स फॉर द सेम एनिमल कैन बी कंफ्यूजिंग। अब सेम एनिमल के अलग अलग नाम होते हैं ना, इसकी वजह से कंफ्यूजिंग क्रिएट होता है, किसको, साइंटिस्ट को। तो साइंटिस्ट ने एनिमल्स और प्लांट्स के साइंटिफिक नेम दिए हुए हैं। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको जान के बहुत मज़ा आएगा, आप सरप्राइज हो जाओगे, शॉक हो जाओगे कि सर ऐसा, क्योंकि साइंटिस्ट ने है ना सेम एनिमल के अलग अलग नाम होते हैं ना, इसकी वजह से साइंटिस्ट कन्फ्यूज हो जाते हैं। साइंटिस्ट ने उनका नाम याद रखने के लिए हर एक एनिमल्स को, हर एक प्लांट्स को एक साइंटिफिक नेम दे दिया है। तो ये जो पर्पल फ्रॉग है ना, उसका साइंटिफिक नेम कौन सा है पता है, देखते हैं। द साइंटिफिक नेम फॉर द पर्पल फ्रॉग इज, देखो कितना बड़ा नाम है, बोलना आता है आपको, बोल सकते हो, ट्राई करो, नासिका बत्रा चुस्सा हाइड्रेंसिस। ओके, नासिका बत्रा चुस्सा हाइड्रेंसिस, इट्स अ लॉन्ग नेम बट द नेम इज यूजफुल फॉर साइंटिस्ट। बहुत लंबा नाम है लेकिन साइंटिस्ट के लिए क्या है, बहुत ही यूजफुल, बिकॉज ऑल साइंटिस्ट नो दिस वन नेम इज फॉर दिस वन काइंड ऑफ फ्रॉग।
साइंटिस्ट के लिए तो बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि साइंटिस्ट इस नाम का यूज़ कब करते हैं, इस टाइप के जो फ्रॉग है ना उसके नाम के लिए ही वो ये नाम का यूज़ करते हैं, ताकि उनके लिए क्या हो, इजी रहे। वैसे बहुत सारे नाम हैं साइंटिफिक, देखते हैं। देखो ये है कॉमन एंड साइंटिफिक नेम्स अदर प्लांट्स एंड ट्रीज। नीम ट्री का नाम देखो, अजादिराजटा इंडिका, बनियान ट्री का फिकस बेंगालेंसिस, टोबेको का निकोटिना टोबेक्यूम, बाम्बू का बाम्बूसा एरिडिनारी फोलिया। तुलसी का नाम देखो, ओसिमम सैंक्टम, सैंडलवुड, कॉटन, मनी प्लांट। मेहंदी का भी नाम है साइंटिफिक, ओके ऐसे बहुत सारे नाम हैं। फिर एनिमल्स के देखो, कैट का साइंटिफिक नाम क्या है, फेलिस कैटस, कोबरा का एलापिडे नाजा। देखो बहुत सारे नाम हैं। कुत्ते का देखो, डॉग का साइंटिफिक नेम कैनिस फैमिलियरिस, कैमेलियन का देख लो, ओके बहुत सारे नाम हैं, आप गूगल पे फाइंड कर सकते हो स्टूडेंट्स। तो साइंटिस्ट ने हर एक प्लांट्स और एनिमल्स को नाम दिए हैं, क्यों, वाई, क्योंकि उनको कन्फ्यूज़न क्रिएट ना हो और उस टाइप के एनिमल्स के लिए वो उस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं उसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट ओके, नाउ हियर वी हैव कंप्लीटेड दिस एक्टिविटी, एक्टिविटी 6। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो ये वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की, पहली तो एक्सटिंक्ट, फिर एक्सटिंक्शन, एंडेंजर्ड, फिर पर्पल फ्रॉग के बारे में डिस्कस किया, वेस्टर्न घाट के बारे में, पीट बॉग, सवन्ना, टर्माइट्स, ओके और साइंटिफिक नेम, कि साइंटिस्ट क्यों साइंटिफिक नेम्स रखते हैं, ओके सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है लाइक करें, शेयर करें, ओके नेक्स्ट वीडियो में हम एक्टिविटी 8 पढ़ेंगे, उसमें भी इंडियन पर्पल फ्रॉग ही है, ओके थैंक यू वेरी मच।